तो भाई जो आप किचन देख रहे हो ये एकदम बहुत छोटी सी किचन है, मतलब जिसमें जो भी चीज बनेगी तो वो खाली 1 से 2 बाइट की होगी, इससे ज्यादा की नहीं होगी। और इसे देखने में एक अलग ही सेटिस्फाइंग सी फील होती है भाई। चलो देखते हैं। तो आज इस छोटी सी किचन में बनाया जा रहा है एक छोटा सा पिज्जा। बाय द वे गाइस, पिज्जा मेरे को बनाना नहीं आता, एक आध बार खाया ही होगा बस। आज इसको देखकर छोटे से लेवल से पिज्जा बनाना सीख जाएंगे तो अपन बड़े लेवल पर भी बना सकेंगे। भाई बातों में मैंने आधा पिज्जा तो कम्प्लीट ही कर दिया है, पता नहीं इसमें क्या क्या डाला जा रहा है, और इसे बेक होने के लिए भी रख दिया है। तो भाई जब ये निकाले आता है तो देखो क्या ही लग रहा है भाई, वाह मजा आ गया। मतलब तब तक लाइक और सब्सक्राइब कर ले ऐसी मजा वीडियोस के लिए।